चलो दोस्तों, आज आपको दिखाएंगे बकरियों का डजन। बहुत सारी बकरियां यहाँ पे मौजूद है हमारे पास। देखते जाएं दोस्त। और बकरियां जा रही हैं, ये बकरियां खड़ी हैं। यहाँ हमारे पास आला नस्ल की बकरियां मौजूद हैं, तो आप देख सकते हैं खूबसूरत बकरियां। माशाल्लाह हमारे पास आला नस्ल की बकरियां हैं, तो दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत बकरियां मौजूद हैं। बकरियां चलो दोस्तों, सामने बकरियां मौजूद है। चिड़के रजा कर बकरे एक वीडियो पर